सो हे गाइज़, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। और गाइज़, आज के इस वीडियो में आप सभी को मैं बताने वाला हूँ कि गाइज़, अगर आपके पास भी Redmi Note 9 और 9 Pro है और गाइज़ उसमें साउंड प्रॉब्लम आ रही है, उस फ़ोन में गाइज़ आवाज़ नहीं आ रही है, तो इसको गाइज़ कैसे आप सॉल्व कर सकते हैं, इसको आप कैसे फिक्स कर सकते हैं और अपने फ़ोन में गाइज़ साउंड को प्ले कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में आप सभी को मैं बताने वाला हूं, तो आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करिए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिएगा इस वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़, इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए आपको अपने फ़ोन में सेटिंग ओपन करना है। सेटिंग ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से दिखता है। तो गाइज़, आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको ऊपर की ओर कुछ इस तरीके से स्लाइड करना है। स्लाइड जैसे ही करेंगे आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। तो गाइज़, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा एडिशनल सेटिंग का, यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो इसको गाइज़ आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद गाइज़ यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से दिखेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको गाइज़ एक ऑप्शन मिलेगा क्लियर स्पीकर का, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो ये जो क्लियर स्पीकर का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो इस पे गाइज़ आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद फिर से आपको क्लियर स्पीकर का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पे आपको क्लिक करके इसको ऑन कर देना है। जैसे ही ये ऑन करते हैं तो आपके फ़ोन में गाइज़ 30 सेकंड तक एक साउंड बजेगा। तो गाइज़ उसके बाद आपके फ़ोन का जो स्पीकर होता है वो क्लियर हो जाता है और आपके फ़ोन में गाइज़ साउंड बजना चालू हो जाएगा। और जब भी गाइज़ आप अपने फ़ोन में किसी भी वीडियोस को देखते हैं तो उसमें गाइज़ बहुत ही अच्छा साउंड बजेगा। तो इस तरीके से गाइज़ आप ठीक कर सकते हैं अगर आपके फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रही है तो गाइज़, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।